फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ मेडिसिन। तो आज के हमारे इस चैनल में मैं आपको जेरोटस एक्सीपी सिरप के बारे में बताऊंगा, जो खांसी के लिए सिरप बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। तो दोस्तों, मेरे पास जो भी जेन्युइन जानकारियां हैं, मैं उन जानकारियों को आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों, इसमें लियोसाल्ब्यूटामॉल, सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल, हाइड्रोक्लोराइड एंड गेफेनेंसिन एक्सपेक्टोरेंट सिरप होती है, जो बहुत ही अच्छी कम्बिनेशन है और हम सभी को लोगों को जो खांसी आता है उसके लिए बहुत ही अच्छी कम्बिनेशन है। इससे जो हमें खांसी आता है, जैसे हम खांसते हैं तो हमारे गले में कफ जमा हो जाता है और सीने में कफ जमा हो जाता है। हम खांसते हैं तो हमारा सीना दर्द करने लगता है, चेस्ट जो होता है हमारा चेस्ट दर्द करने लगता है, पेट भी दर्द करने लगता है उसी के कारण। तो उस खांसी के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। जो हमारे कफ वाले खांसी आते हैं, सूखी खांसी आती हैं, उसके लिए भी ये मेडिसिन बहुत ही अच्छी है दोस्तों, जेरोटस एक्सपी। इसका कॉस्ट जो दोस्तों बहुत ही सस्ते दामों पे हमारे लेवल में आता है, 68 रुपीज़, जो बहुत ही कम प्राइस है दोस्तों हमारे समझ से। और आपको ये जेरोटस एक्सपी हर जगह उपलब्ध हो, हर मेडिसिन पे उपलब्ध होगा। ये अरिस्टो कंपनी की दोस्तों आती है, बहुत ही ब्रांडेड लेवल की कंपनी है। तो दोस्तों, ये कौन सी खांसी के लिए आती है मैंने बताया दोस्तों, ये हमारी सूखी खांसी के लिए भी आती है और हमारे चेस्ट में जो कफ जमा होता है उसके लिए भी आती है। और दोस्तों, ये खांसी में कैसे काम करता है दोस्तों, इसको आपको पीना होता है सुबह, दोपहर, शाम, 2 से 3 टाइम आपको पीना पड़ता है। 10 ml सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम आपको पीना पड़ता है, जिससे आपकी खांसी आराम हो जाती है। इसके साथ आप दोस्तों टैबलेट भी ले सकते हैं, जैसे टैबलेट्स दोस्तों लिवेसेट्रिजिन एंटीएलर्जिकल टैबलेट इसके साथ आप ले सकते हैं, जो बहुत ही बढ़िया काम करता है इसके साथ अगर आप उसको देते हैं तो। और एंटीबायोटिक टैबलेट भी आप ले सकते हैं, एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट इसके साथ दोस्तों अगर वो लेते हैं तो बहुत ही अच्छा काम करता है। यदि आपका खांसी पुराना है तो दोस्तों इसके साथ वो ले सकते हैं। और यदि आपको और काफ़ी दिनों से खांसी आ रहा है तो दोस्तों आप डॉक्टर को अवश्य दिखाएं, क्योंकि खांसी आने की प्रॉब्लम जो होती है बहुत ही बुरी होती है, इसलिए आपको बहुत ही बढ़ सकता है प्रॉब्लम। इसलिए दोस्तों आपको डॉक्टर से सलाह अवश्य लेना चाहिए यदि खांसी आपको ज़्यादा आता है। तो आपने हमारे इस वीडियो को लास्ट तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।